हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उम्मीद है सब ठीक होंगे मैं हूं आपका होस्ट सरफराज अहमद फ्रेंड्स आज मैं आपको दिखाने वाला हूं लिस्बन सिटी सेंटर एरिया तो इस टाइम हम हैं मारती मोनिश ठीक मारती मोनिश पार्क के सामने और मेरे राइट साइड में ये जो सामने आप देख रहे हैं मोंडियाल होटल और रोड पर जो ट्रैक आप देख रहे हैं ये ट्रैम ट्रैक है ये काफी पुरानी बिल्डिंग है लेकिन अभी बिल्कुल पूरी तरह से ये बंद है और सामने वाली ये वाली जो स्ट्रीट आप देख रहे हैं इसमें डिफरेंट टाइप की शॉप्स हैं रेस्टोरेंट्स हैं और इस एरिया में इस टाइप की बहुत सी स्ट्रीट्स हैं जो अपने आप में इंटरलिंक हैं, अपने आप में वो यानी कि मिली हुई हैं जुड़ी हुई हैं और यहाँ पे दो रोड निकल रहे हैं एक स्ट्रीट ये जिसपे बहुत से रेस्टोरेंट्स हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया है, वो जो सामने वाला जो रोड जा रहा है वो सी साइड एरिया में निकल जाएगा जबकि ये जो राइट साइड में जहाँ टैक्सी जा रही है ये दूसरी तरफ निकलेगा मेरे सामने रोसियो अंडरग्राउंड मेट्रो स्टेशन और अब हम पहुंच गए हैं रोसियो स्क्वायर और इस एरिया में काफ़ी होटल्स हैं और बहुत पुरानी जो है बिल्डिंग्स हैं जिनको अब यहाँ नई जो कंपनीज हैं उन्होंने उन्हों किया है उनको रेनोवेट जो है वो कर रही हैं रेनोवेशन का जो उनका काम चल रहा है जैसे कि आप देख भी सकते हैं और यहाँ ऊपर आप जैसे कि देख रहे हैं ये जो केबल्स हैं ना ये केबल्स जो ट्रैम्स हैं उनको पावर देने का उनका पूरा एक एक नेटवर्क है ये टुक टुक जिसमें बैठ के यहाँ टूरिस्ट बहुत एंजॉय करते हैं मेरे सामने रोसियो बस स्टॉप यहाँ से दो तरह की बसेस निकलती हैं इस स्टॉप से चूँकि बहुत फेमस स्टॉप है एक सिटी का जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसकी बसेस निकलती हैं इसके अलावा ये वाली जो आप बस देख रहे हैं यालो बस ये एक कंपनी है जो कि टूरिस्ट के लिए पूरा टूर जो है वो ऑपरेट करती हैं इनके डिफरेंट टाइप के इनके टैरिफ्स हैं 24 फोर आवर्स का भी आप टिकट टिकट ले सकते हैं 48 एट आवर्स का भी ले सकते हैं 15 यूरोज़ में 25 फ़ाइव यूरोज़ में 35 फाइव यूरोज़ में 72 टू आवर्स फोर्टी एट आवर्स का भी है और नाइन्टी मैक्सिमम जो है नाइन्टी सिक्स आवर्स के लिए आप इनका टिकट ले सकते हैं और जो भी जो भी मोनूमेंट्स हैं जो साइट सीनिंग्स हैं वहाँ पे आप उतर सक उतर सकते हैं और फिर उसी बस उसी बस पे या इसी कंपनी की दूसरी बस में आप आपको एक्सेस मिलता है और ये सामने कुछ स्टॉल्स हैं जो कि मंथ में एक मरतबा यहाँ पे जो ऑनर्स हैं वो आते हैं और अपने स्टॉल लगाते हैं डिफरेंट उनके जो यहाँ की फ़ेमस जो, जो चीज़ें हैं जिससे कि मैंने आपको बताया बहुत बड़ा स्क्वायर है ये भी और वो सामने वो सामने एक चर्च है बहुत फेमस चर्च है जो कि 1796 के अंदर एक यहाँ पे बहुत बड़ा अर्थक्वाक आया था उसमें वो काफ़ी डेमोलेज हो गया था लेकिन फिर भी उसको जो है बचा के रखा गया है और रोसियो स्क्वायर से अब ये दोम पेड्रो डोम पेड्रो स्क्वायर हम पहुँच चुके हैं बहुत बड़ा स्क्वायर है ये और बिल्कुल इसके बराबर में ही बिल्कुल इसके यहाँ पे एक और बहुत फेमस चर्च है चर्च सेंट डोमिनिक काफी फेमस चर्च है अभी सुबह के 11 बजे हैं लेकिन शाम के टाइम यहाँ पे बहुत ज्यादा टूरिस्ट होते हैं और ठीक इसके बराबर में एक और स्ट्रीट है जो कि ऊपर जा रही है मैं अभी आपको दिखाऊंगा जैसे कि आप देख रहे हैं सामने कुछ जो कार्स हैं वो भी पार्क हैं और वो एक वो एक बड़ी जबरदस्त एक स्ट्रीट है अपने आप में देखने वाली स्ट्रीट है और ये जैसे आप देख रहे हैं ये स्ट्रीट आगे जाके हॉस्पिटल साउजोस से होते हुए मारती मोनिश पार्क में मिल जाती है तो ये लिस्बन में देखने वाली ये बड़ी जबरदस्त जो है चीज होती है एक मरतबा फिर हम लोग दोबारा दाम पैद्रो स्क्वायर पे या इसको आप ये भी कह सकते हैं कि हम ये रोसियो स्क्वायर पे ही हैं क्योंकि यहाँ बड़ा कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है और यहाँ पे इस तरह के बहुत से पिलर्स होते हैं और उनमें जो इनकी जो पुरानी जो पर्सनैलिटीज़ जो थी जो इनके हीरोज़ थे उनके स्टैचूज़ जो हैं उनको फिट किया गया है जैसे कि यहाँ पर एक और एक स्टैचू आज काफी अच्छा वेदर बहुत अच्छा है आज और ये सामने वाली जो बिल्डिंग देख रहे हैं ये एक थिएटर है दोना मारिया ये एक बहुत फेमस थिएटर है और ये जैसा कि आप देख रहे हैं ये एक बिल्डिंग है जिसके नीचे से इस स्ट्रीट में जाने के लिए एक्सेस दिया गया है और ये भी वन वे स्ट्रीट है इसके अलावा यहाँ पर जो इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं उनके काफ़ी शोरूम्स भी हैं और यहाँ मैंने जैसे आपको बताया पहले भी बताया कि इस तरह से इसको प्लान किया गया इस तरह से इसका इसको बसाया गया है लिस्बन का ये जो ओल्ड एरिया है ओल्ड सिटी एरिया है कि सारे सारी जो स्ट्रीट्स हैं वो आपस में जो है वो इंटरलिंक हैं और यहीं से ये रास्ता और एक एक और स्ट्रीट जो लेफ्ट स, जो की तरफ जो जाएगी वो सामने सांता जुस्ता जो एलि एलिवेटर है वो ऊपर जैसा कि आपने देख रहे हैं वो आपस में एक एक बिल्डिंग दूसरी बिल्डिंग से मिली हुई है इस तरह से छोटा सा एक ब्रिज बनाया गया फाइनली हम पहुंच गए हैं रोसियो ट्रेन स्टेशन की तरफ यहाँ भी काफ़ी फेमस बिल्डिंग्स हैं ये भी एक सामने जैसा कि आप देख रहे हैं ये भी एक थिएटर है ये एरिया भी काफी काफी बड़ा ये एरिया है मैं आपको दिखाऊंगा जल्दी रेस्तरा दोरस एक और मेट्रो स्टेशन और इस बिल्डिंग के ठीक पीछे एक बहुत बड़ा व्यू पॉइंट है जहाँ जाने के लिए स्पेशली एक एक ट्रैम लाइन जाती है उस पर मैं एक अलग सी वीडियो बना के आपको दिखाऊंगा जल्दी जैसा कि मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी जल्दी ही अगले वीडियो में मिलेंगे तब तक अपना बहुत ख्याल रखें और मुझे दुआ में याद रखें अल्लाह हाफिज़